हेलो जी, राधे राधे। मोस्ट वेलकम है आप सभी का राधा कृष्ण की रूबी ब्लॉग में। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। दोस्तों, तो आज हमारे यहाँ बारिश हो रही है। बहुत ही प्यारा मौसम हो रहा है, देखते रहिए। ये हमारे फ्लावर्स हैं, छोटे छोटे, बहुत प्यारे हैं, बिल्कुल नेचुरल हैं। देखो, ये हमारी तुलसा माता जी हैं। आप भी दर्शन कर लो तुलसा माता जी के। ये भी बहुत प्यारे फ्लावर्स हैं। बहुत सुंदर सुंदर फ्लावर्स है, देखो, अच्छे लग रहे हैं ना। यहाँ पे बारिश थोड़ी हल्की हुई थी, फिर तेज हो गई थी। बहुत अच्छा नज़ारा लग रहा था। बारिश का मौसम ही कुछ अलग ही रहता है। मेरे को तो बारिश बहुत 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 ज़्यादा पसंद है। आप बताइएगा, आपको बारिश का मौसम कैसा लगता है? फिर तेज़ पड़ने के बाद थोड़ी हल्की हो गई थी, अच्छी लग रही है पर मुझे। यहाँ पे ये सुबह का नज़ारा है, बहुत प्यारा नज़ारा है। सुबह का पूरी रात बारिश हो गई थी ना, ये मॉर्निंग का नज़ारा है, बिल्कुल बहुत ही सुंदर लग रहा है। ज़्यादा तो हम नहीं दिखा सकते, बस इतना ही रीच दिखता है उसमें। बाय जी, राधे राधे। अरे बाबा, भागो भागो। ये तो